तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो आई होप आप लोगों को शुरू के वीडियो पसंद पसंद आया होंगे। तो आज हमारा एक नया टॉपिक है, नेचर ऑफ मैनेजमेंट। जी हाँ, मैनेजमेंट। तो हम लोग फर्स्ट वीडियो में देख चुके हैं मैनेजमेंट क्या होता है। तो मैनेजमेंट एक प्रोसेस है जो क्या करती है, किसी भी कंपनी या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में गोल को अचीव करने में क्या करती है, हेल्प करती है। जहां हमने फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट देखे थे, POSDC, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। तो आज हमको देखना होगा कि मैनेजमेंट एक्चुअली उसका नेचर है क्या, वो किस तरह से काम करता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नेचर ऑफ मैनेजमेंट में। हमारे पास में 3 पॉइंट दे रखे हैं। पहला है मैनेजमेंट एज एन आर्ट, सेकंड है हमारे पास में मैनेजमेंट एज अ साइंस, एंड थर्ड है मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्ट की। तो आर्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? आर्ट को हिंदी में कहते हैं कला। कला इन द सेंस किसी भी चीज को अच्छे से प्रस्तुत करना या किसी भी चीज को अच्छे से दिखाना। यहाँ पे आती है क्रिएटिविटी की बात। तो हम बात करते हैं यहाँ पे आर्ट की। तो आर्ट के अंदर अब मान लीजिए मुझे पेंटिंग नहीं आती, लेकिन मुझे पेंटिंग सीखना है, मुझे पेंटिंग को सीखना है। तो मैं क्या करूंगा? तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, उस पर्टिकुलर पेंटिंग के बारे में थियोरेटिकल नॉलेज लूंगा। थियोरेटिकल नॉलेज इन द सेंस किसी ने कोई बुक लिखी होगी वो पढ़ूंगा, या फिर मैं ब्रश कौन सा यूज करना है, कलर कौन सा यूज करना है, वो सब चीजें मैं उसका नॉलेज एक्वायर करूंगा। उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं उसकी प्रैक्टिस करूंगा कि यार मुझसे कुछ ड्राइंग बन पा रही है, नहीं बन पा रही। और कुछ सर्टन टाइम पीरियड ऑफ टाइम के बाद में मुझे जब पता चल जाएगा या मुझे ड्राइंग बनाना आ जाएगी, तो मैं क्या करूंगा, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन करूंगा। क्या करूंगा? पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। तो हम यहाँ पे कह सकते, तो यहाँ पे मैनेजमेंट एज एन आर्ट में आपके सामने 3 पॉइंट दे रखे हैं, जिसमें सबसे पहला पॉइंट है एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। जी हाँ, हमको थियोरेटिकल नॉलेज कहीं ना कहीं चाहिए। साथ ही साथ फिर हमको क्या करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। साथ ही साथ हमको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एंड देन उसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, उसके बाद हमको पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। जैसे हम कुछ पेंटिंग बनाना चाहते हैं या कुछ भी करना चाहते हैं, हम क्या कर सकते हैं, उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे आर्ट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो वो मैनेजमेंट में कैसे एप्लीकेबल हो? क्या मैनेजमेंट आर्ट है? इसका क्वेश्चन का आंसर सिंपल है, तो मैं कह सकता हूं हाँ। कैसे? तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा पॉइंट थियोरेटिकल नॉलेज, एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। क्या मैनेजमेंट के अंदर कोई हमारे पास में नॉलेज है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, मैनेजमेंट का नॉलेज हम एक्वायर कर सकते हैं? तो हाँ, यहाँ पे बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, बहुत सारे रूल्स हैं जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, मैनेजमेंट का नॉलेज एक्वायर कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है हमारे पास में प्रैक्टिस। बेस्ड ऑन प्रैक्टिस इन द सेंस हमारे पास में बहुत सारी केस स्टडीज होती है, जैसे हम लोग अभी पढ़ते हैं, MBA वगैरह करेंगे, या फिर बाद में क्या होता है, धीरे धीरे हमको उस चीज के लिए प्रैक्टिस मिलती रहती है। तो डे टू डे ऑपरेशन में हम लोग क्या करते हैं, उसकी प्रैक्टिस करते रहते हैं। तो दूसरा पॉइंट भी एप्लीकेबल है। थर्ड पॉइंट हमारे सामने दे रखा है पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। रूल्स एंड रेगुलेशन जो मैनेजमेंट के, उसके अंदर एक अच्छी चीज है कि आपको नॉलेज तो प्रोवाइड करते हैं, बट ये एग्जैक्ट एप्लीकेबल नहीं होते। इन द सेंस आपको उसको पर्सनलाइज एप्लीकेशन करना पड़ता है हर बार किसी न किसी एक नई कंडीशन के साथ में। आपको आपके रूल्स रेगुलेशन मैनेजमेंट, क्योंकि आपका हर बार एक टारगेट अलग होता है, हर बार एक गोल अचीव होता है, तो आपको उसको अचीव करने के लिए बार बार क्या करना पड़ेगा, उस रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो आपके सामने यहाँ नीचे पूरी पूरी टेबल दे रखी है, फीचर तो आर्ट दे रखा है, एवोल्यूशन ऑफ मैनेजमेंट दे रखा है आपके सामने। तो यहाँ तीनों की तीनों कंडीशन फुलफिल है। तो हम यहाँ पे कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं कि मैनेजमेंट क्या है, फुल फ्लेज आर्ट है। क्या है मैनेजमेंट? फुल फ्लेज आर्ट है। देन हम बात करते हैं अब एक केस स्टडी की। तो केस स्टडी, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है कि वो पर्टिकुलर कंसेप्ट तो समझ लेते हैं, याद भी कर लेते हैं, बट उनसे केस स्टडी कहीं ना कहीं सॉल्व नहीं होती। तो केस स्टडी सॉल्व करने का एक अच्छा तरीका है, क्वेश्चन कभी नहीं पढ़ा जाता, क्वेश्चन पूरा कभी नहीं पढ़ना चाहिए हमको। क्वेश्चन स्टार्टिंग से पढ़ना ही नहीं होता, हमें सबसे पहले उसकी नीचे वाली लाइन के वो क्वेश्चन पूछना क्या चाहता है। तो हम लोग यहाँ पे केस स्टडी लेते हैं। केस स्टडी आपके सामने दे रखी है। राम joined an IT firm as a system analyst after completing his master in computer science. अगेन, कोई भी केस स्टडी स्टार्टिंग से नहीं पढ़ी जाती है। सबसे पहले आप उससे क्वेश्चन पूछो कि वो एक्चुअली आपसे पूछना क्या चाहता है। तो आपके सामने नीचे दे रखा है, आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन द नेचर ऑफ मैनेजमेंट हाईलाइटेड इन द अबव केस। इनकी थोड़ा टाइपिंग गलत है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन द नेचर ऑफ मैनेजमेंट हाईलाइटेड इन द अबव केस। तो आपको सबसे पहले नेचर ऑफ मैनेजमेंट देखना है। तो नेचर ऑफ मैनेजमेंट हमारे सामने 3 है, मैनेजमेंट एज एन आर्ट, मैनेजमेंट एज अ साइंस, मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। अब हम आते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पे। राम joined an IT firm as a system analyst after completing his master in computer science. कोई मतलब नहीं। As the nature of his work demand, he has worked in very coordination with all the department head in the firm. ठीक है।
Then very soon Ram realized that each department had his own individual style of working. They differ greatly in their day-to-day approach to work. They tend to deal with a given situation, an issue, or a problem through a combination of their own experience, creativity, imagination, initiative and innovation. अगेन जब मैं बात करता हूँ किसकी, आर्ट की, तो मुझे यहाँ पे कुछ वर्ड्स याद रखने पड़ेंगे जो है एक्सपीरियंस, क्रिएटिविटी, इमेजिनेशन, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें हम आर्ट में करते हैं, ये सारी की सारी चीजें हम आर्ट में करते हैं, इनिशिएटिव एंड इनोवेशन। तो अगेन अब इसका आंसर क्या होगा, तो हमारे सामने इसका आंसर है मैनेजमेंट एज एन आर्ट। मैनेजमेंट एज एन आर्ट, ये सिस्टमेटिक तरीका होता है आंसर लिखने का। एंड केस स्टडी सॉल्व कभी भी स्टार्टिंग से नहीं कर आप क्या करेंगे, नीचे क्वेश्चन पढ़ेंगे कि आपको एक्चुअली क्या पूछा जा रहा है। सेकंड थिंग, आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, कीवर्ड ढूंढने पड़ेंगे कि वो एक्चुअली किसके बारे में बात कर रहा है, क्योंकि 90% की चीजें फालतू से रिलेटेड होती है, लेकिन 10% हमारा आंसर होता है। देन हम लोग बात करते हैं हमारा मैनेजमेंट एज अ साइंस। तो आई होप आप लोगों को मैनेजमेंट एज एन आर्ट समझ में आया होगा, उसकी केस स्टडी समझ में आई होगी। देन हम बात करते हैं हमारा सेकंड टॉपिक, मैनेजमेंट एज ए साइंस। अब ये साइंस क्या होता है, तो साइंस वही है जो हम लोगों को पसंद नहीं है, तभी तो हम कॉमर्स लेके बैठे हैं। साइंस में 3 चीजें क्या होती है, केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड बायो। तो सबसे पहले बात करते हैं फिजिक्स की। फिजिक्स के अंदर क्या था, तो फिजिक्स के अंदर वो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह कहीं से भी घुस जाती थी यार। हाँ, तो फिजिक्स के अंदर क्या होता था, यूनिवर्सल वैलिडिटी होती थी, ट्रूथ होता था। वो क्या बोलता था कि भैया एप्पल चाहे मैं गिराऊं या आप गिराओ, वो गिरना नहीं चाहिए। आप गिरा रहे हो तो ऐसा नहीं कि वो हवा में चला जाएगा, मैं गिरा रहा हूं तो मैं हवा में चला जाएगा, पॉसिबल ही नहीं। मतलब देखा जाए तो यूनिवर्सल वैलिडिटी हर जगह एप्लीकेबल है और हर जगह एक ही चीज पॉसिबिलिटी है। देन तो फिजिक्स के अंदर हम लोगों को पढ़ना पड़ता है यूनिवर्सल वैलिडिटी। देन हमने सेकंड पॉइंट लिया केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री के अंदर हमको क्या करना पड़ता है, तो केमिस्ट्री के अंदर करना पड़ता है हम लोगों को एक्सपेरिमेंट इन द सेंस हम लोगों को क्या करना पड़ता है, 2-3 केमिकल लेते हैं, मिलाते हैं और एक नया कंपोनेंट तैयार करते हैं। एक्सपेरिमेंट, कुछ चीजें चाहे वो गलत हो या नहीं हो, मतलब एक्सपेरिमेंट इन द सेंस आप किसी भी चीज को एक बार में नहीं कर सकते, आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में रिसर्च करनी पड़ती है, टाइम कंज्यूमिंग है, तभी आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, चीजों को निकाल सकते हैं। बात करते हैं थर्ड पॉइंट बायो की। तो बायो में क्या होता है, बायो में होती है बॉडी, जिसके अंदर हम लोगों को पूरी बॉडी के बारे में नॉलेज मिलता है। तो हमने यहाँ पे देखा है सिर्फ साइंस के बारे में, तो अब साइंस को थोड़ा याद करते हैं। साइंस का पहला पॉइंट था हमारे सामने फिजिक्स। फिजिक्स किसको बताता है, यूनिवर्सल वैलिडिटी को। सेकंड हमारे सामने है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री क्या बताता है, एक्सपेरिमेंट। एंड थर्ड है हमारे सामने बायो। बायो बताता है बॉडी, सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। तो साइंस तो हमारा क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं मैनेजमेंट पे साइंस कैसे एप्लीकेबल होगा। तो मैनेजमेंट एज अ साइंस के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपके सामने एक टेबल है जिसके अंदर फर्स्ट पॉइंट दे रखा है सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। जी हाँ, मैनेजमेंट भी अपने आप में सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, क्योंकि यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशन। सेकंड हमारे सामने दे रखा है प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंट। जी हाँ, क्योंकि जो भी हम प्रिंसिपल बनाए हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं, जो भी नॉलेज हमको मिलता है वो एक ही बार में नहीं हो पाता, उसके लिए हमको पर्टिकुलर रिसर्च करनी पड़ती है और हमको बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं, जो हम चैप्टर नंबर 2 में देखेंगे। देन हमारे सामने जो हमारे सामने थर्ड पॉइंट दे रखा है यूनिवर्सल वैलिडिटी, ये एक्चुअली अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि हमारे जो मैनेजमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन है, जो प्रिंसिपल है, वो हर कंडीशन में चेंज होते रहते हैं, क्योंकि हमारे गोल हर वक्त जैसे हम चीजों को अचीव करते हैं, हमारा नया गोल हमारे सामने होता है। तो हमारे सामने यहाँ पे कंक्लूजन है। कंक्लूजन हम सिंपल कह सकते हैं कि मैनेजमेंट फुल फ्लेज साइंस नहीं है, बट सोशल साइंस है, इनएग्जैक्ट साइंस है और साथ ही साथ इम्प्योर साइंस है। ये क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों के ऑब्जेक्टिव में, तो थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा कंक्लूजन थोड़ा सा। तो अब हम थोड़ी सी केस स्टडी देख लेते हैं साइंस के ऊपर। अगेन आपको सबसे पहले पॉइंट पढ़ना है, नीचे से शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम केस स्टडी देते हैं मैनेजमेंट एज ए साइंस की। इन द अबव केस द आइडेंटिफाइड एक्सप्लेन द 2 एस्पेक्ट ऑफ नेचर ऑफ मैनेजमेंट। अगेन नेचर ऑफ मैनेजमेंट 3, आर्ट, साइंस एंड प्रोफेशन। अब ये बात किसकी करना चाहता है वो देखते हैं। तो देवेश वर्क एज अ हेड फाइनेंस इन एन electronic company. Although over the years with experience he has able to build upon his managerial skill in terms of creativity, imagination and initiative.
अरे ये वर्ड सुना हुआ लग रहा है ना, अगेन बोलता हूँ, इन टर्म ऑफ क्रिएटिविटी, इमेजिनेशन एंड इनिशिएटिव, बट स्टिल ही फील दैट द नॉलेज ऑफ सर्टन अंडरलाइंग theories and principle of management, theories and principle of management, theories and principle of management आते हैं साइंस में। अगेन चलो आगे चलते हैं। इज मस्ट फॉर एनी एक्सपीरियंस मैनेजर, this is primarily due to the fact that these principles are evolved through observation and tested through experiment and help manager। अगेन एक्सपेरिमेंट की बात चल रही है, एक्सपेरिमेंट मतलब हमारे केमिस्ट्री बोले तो साइंस। इन टेकिंग साइंटिफिक डिसीजन, बोल दिया आपके सामने, the manager required both the knowledge and certain skill or to apply the related knowledge in the light of given situation to be successful in his work। तो अगेन हमारे सामने सेकंड स्लाइड है जिसके अंदर हमने वर्ड हाईलाइट कर रखे हैं, कौन कौन सी चीजें यहाँ पे आ रही। तो आपके सामने ऊपर दे रखा है क्रिएटिविटी, इमेजिनेशन एंड इनिशिएटिव, ये रेफर करता है आर्ट को। तो पहला आंसर है हमारा आर्ट। देन सेकंड हमारे सामने दे रखा है थ्योरीज एंड प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, through observation and tested through experiment and help manager। अगेन ये सेकंड हमारे सामने आंसर दे रखा है साइंस का। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो सकता है, यहाँ हमारा आंसर होगा मैनेजमेंट एज ए साइंस एंड मैनेजमेंट एज एन आर्ट, दोनों ही अप्लाई हो रहे हैं यहाँ पे। हमने अभी तक पढ़ा मैनेजमेंट एज एन आर्ट, मैनेजमेंट एज ए साइंस। अब हमारे सामने थर्ड पॉइंट है जिसका नाम है मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन। तो मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन, तो सबसे पहले पढ़ते हैं प्रोफेशन क्या होता है। तो प्रोफेशन से बात करते हैं प्रोफेशनल्स की। प्रोफेशनल मतलब इन द सेंस अपनी फील्ड में जो क्या होते हैं, जिनको तगड़ा नॉलेज होता है, वो अपने फील्ड के क्या होते हैं, सुपीरियर होते हैं। लाइक सीए की बात करता हूँ, कॉमर्स में सीए हैं। अगर मैं बात करता हूँ साइंस बायो की तो उसमें डॉक्टर है। साइंस मैथ की बात करता हूँ, मैथ की बात करता हूँ तो इंजीनियर। तो वो लोग क्या है, अपनी फील्ड में एक्सट्रीम लेवल का नॉलेज लेके बैठे होते हैं, वो प्रोफेशनल। लेकिन क्या प्रोफेशनल ऐसे ही बन जाते हैं? नहीं, पर्टिकुलर उन लोगों को क्या करनी पड़ती है, वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज, मतलब उनको पर्टिकुलर उस चीज का नॉलेज मिलना चाहिए। तो पहला पॉइंट है हमारे सामने वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज जो हमको एक्वायर करना होता है। सेकंड पॉइंट है हमारे सामने रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री इन द सेंस हर कोई प्रोफेशनल नहीं बन सकता, प्रोफेशनल नहीं बन सकता। इन द सेंस उन लोगों को अपने कोई क्राइटेरिया, जो उनका इंस्टीट्यूट है उनके क्राइटेरिया के हिसाब से एग्जाम देनी पड़ती है। लाइक मैं सीए की बात करता हूँ तो सीए फाउंडेशन, आईपीसीसी एंड देन फाइनल। उस तीन एग्जाम पास होने के बाद ही आप क्या हो सकते हैं, मेंबर बन सकते हैं सीए इंस्टीट्यूट के। देन हम बात करते हैं हमारे सामने प्रोफेशनल एसोसिएशन। प्रोफेशनल इन द सेंस जब आपके पास में नॉलेज है और जैसे जैसे एनवायरनमेंट अपडेट होता रहता है, आप लोगों को क्या करना होता है, नया नॉलेज लेना पड़ता है। तो जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, एसोसिएशन होते हैं, वो क्या करते हैं, अपने नॉलेज को अपडेट करते रहते हैं। सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, फर्स्ट पॉइंट। देन फोर्थ पॉइंट हमारा, तो फोर्थ पॉइंट हमारे सामने क्या रखा है, एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट मींस रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं किसके लिए, प्रोफेशनल्स के लिए। क्या कभी आपने किसी सीए को देखा है कि वो बोलता है मम्मी पापा के रिटर्न के साथ में बच्चों का रिटर्न फ्री है, इनकम टैक्स रिटर्न फ्री है? नहीं, वो कभी कुछ नहीं बोलेंगे, एडवर्टाइजमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि जो हम उनका प्रोफेशनल एसोसिएशन है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, उन्होंने मना कर रखा है। देन हमारा सामने फिफ्थ पॉइंट आता है सर्विस मोटिव। सर्विस मोटिव इन द सेंस कोई भी प्रोफेशनल अपनी डिग्री को अचीव करता है तो उसका एक ही मोटिव होता है कि वो कहीं पे जाके अपनी सर्विस दे सके, पैसा अर्न कर सके, सैलरी। तो ये हमने पढ़ा प्रोफेशन के बारे में। क्या प्रोफेशन पूरा का पूरा मैनेजमेंट में एप्लीकेबल होता है? तो हम देखते हैं सबसे पहला फर्स्ट पॉइंट, वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज। फर्स्ट पॉइंट वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज। तो हाँ, ये हमने मैनेजमेंट एज अ साइंस में पढ़ा था, जो हमारे यहाँ पे एप्लीकेबल होता है, मैनेजमेंट पे एप्लीकेबल होता है। सेकंड पॉइंट है हमारे सामने रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। क्या मुझे मैनेजर बनने के लिए कोई पर्टिकुलर एग्जाम पास करनी पड़ती है? नहीं, मैं किसी भी जगह का मैनेजर बन सकता हूँ, मैं मेरे बिजनेस का मैनेजर बन सकता हूँ, या कहीं भी जाके काम कर सकता हूँ विदाउट होल्डिंग एनी डिग्री। देन हमारे सामने थर्ड दे रखा है प्रोफेशनल एसोसिएशन। तो क्या हम लोगों का मैनेजर का कोई एसोसिएशन बना हुआ है? फिर हम बात करते हैं एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। तो हमारे ऊपर कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है, गवर्नमेंट हमारे ऊपर रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकती है हमको बिजनेस को कैसे रन करना है, लेकिन बिजनेस को कहां तक लेके जाना है, चाहे ग्रो करना है या फिर हमको बर्बाद करना है, वो पूरा डिसीजन हमारा है। देन सर्विस मोटिव। तो कोई भी बिजनेसमैन या मैनेजर सर्विस मोटिव काम नहीं करता, वो अपने गोल को अचीव करने के लिए काम करता है। इन द सेंस उसका एक ही गोल होता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। तो हम यहाँ सर्विस नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए काम करते हैं, पूरा का पूरा मैनेजमेंट। देन तो हम लोग यहाँ पे कंक्लूजन दे सकते हैं कि मैनेजमेंट पूरा का पूरा फुल फ्लेज प्रोफेशन नहीं है, बट उसकी तरफ जरूर जा रहा है। तो हम लोग देखते हैं मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन की एक छोटी सी
सबसे पहले हम लोगों को अगेन क्वेश्चन पढ़ना है। कैन संजय बी डिप्लॉयड एट द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट मैनेजर इन सेल्स एंड मार्केटिंग डिवीजन थ्रू ही हैज नॉट एक्वायर्ड एनी प्रोफेशनल डिग्री इन मैनेजमेंट। प्रोफेशनल डिग्री इन मैनेजमेंट, डिग्री की बात हो रही है यहाँ पे, प्रोफेशनल। अगेन आंसर सिंपल सा हमारा सामने है, नेचर ऑफ मैनेजमेंट के अंदर मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। बट आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, फॉर्मेलिटी पूरी कर लेते हैं। Ajay and Sanjay are childhood friends. Sanjay had lost his right hand in an accident in childhood. They meet after a long time in a restaurant. On being asked, Sanjay tell Ajay that he feel आंसर दे रखा है। तो आई होप आप लोगों को नेचर ऑफ मैनेजमेंट पूरा क्लियर हुआ होगा। आगे आने वाले वीडियोस में मैं अपने वीडियो एडिटिंग को और थोड़ा इम्प्रूव करूंगा। इसके लिए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। ओके, थैंक यू।